दोस्तों ये एक 1000 वाट का एम्पलीफायर है जिसको मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो अंदर से खोल के देखते हैं अंदर से कैसा है। तो उसको अभी खोलेंगे। बहुत अच्छा पैकिंग किया हुआ है। ये बहुत उसके अंदर ये पैकिंग था, उसके अंदर ये दूसरा पैकिंग ये था। बहुत अच्छी तरह से किया है। अभी उसके ऊपर का प्लास्टिक हटा के देखते हैं कैसा है। बहुत अच्छी तरह से पैकिंग किया है। अभी उसका अंदर से इतना पार्ट बाहर निकाला है। अभी उसके ऊपर का प्लास्टिक भी खोलना है। खोल के पता चलेगा अंदर से कुछ डैमेज नहीं हुआ, देखना पड़ेगा। लेकिन बहुत अच्छा, कितना सारा थर्मोकोल यूज़ किया है देखो। और ये सारा ऊपर के ऊपर का पैकिंग था, इसके ऊपर ये पैकिंग था और इसके अंदर पूरा प्लास्टिक था। तभी मैं ऊपर प्लास्टिक निकाल के देखता हूँ। तो दोस्तों ये मैंने पूरा एम्पलीफायर खोल दिया है। कोई डैमेज तो नहीं हुआ, पर ये कैबिनेट का क्वालिटी कुछ अच्छा नहीं है इतना। देखो ये ऐसा उल्टा है। बाकी अंदर से खोल के देख लेते हैं कैसा है। बहुत हैवी है और कैबिनेट लाइट वेट है। ये उसका पीछे का लुक है। सब दिखाया है बराबर है, जो वीडियो में दिखाया है ऐसा ही है। लेकिन अभी इसको खोलेंगे तब पता चलेगा अंदर से कुछ डैमेज नहीं हुआ और क्या हुआ है। यहाँ से ये पूरा सारा गैप बन गया है, देखो ये सारा यहाँ गैप बन गया है। ऐसे होता है पैकिंग में। तो उसका कवर खोल के थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, तो एडजस्टमेंट कर लेंगे। तो अभी उसका पूरा खोल के देख लेते हैं अंदर से कुछ डैमेज नहीं हुआ है वो। तो दोस्तों ये मैंने माई ट्यून ऑडियो से बनवाया था एम्पलीफायर। ये इसका आगे का लुक है, आप देख सकते हैं। और ये उसका अंदर का लुक है। पीछे कैपेसिटर है। ट्रांसफार्मर बहुत बड़ा है। और ये 500 वाट के 2 मॉसफेट वाले एम्पलीफायर है जो यहाँ लगाए हुए हैं। और ये सॉफ्ट स्टार्टर प्रोटेक्शन लगाया हुआ है। और ये छोटा सा पावर एम्पलीफायर बनाया हुआ है, पावर के लिए बनाया हुआ है। और ये यहाँ मिड रेंज का बोर्ड बनाया हुआ है जो लगता है सेलकॉन कंपनी का है। और यहाँ USB का है, ऐसा कुछ है। तो मैंने आपको खोल के दिखा दिया। इस तरह से उसका पीछे का लुक है और इस तरह से उसका अंदर का लुक है। कैबिनेट बहुत छोटा है और ये एम्पलीफायर का ट्रांसफार्मर बहुत बड़ा है, इसलिए यहाँ से ये पूरा बम्प हो गया है यहाँ पर और आ गया है। अभी इसको चालू करके देखेंगे तब पता चलेगा कोई अंदर से डैमेज नहीं हुआ, क्या हुआ है वो पता चलेगा। तो इस तरह का ये बोर्ड है, ये उसका अपना बनाया हुआ है। साउंड बाय माई ट्यून ऑडियो उसने अपना बनाया है। और दूसरी बाजू भी उसने अपना ही लगाया हुआ है। तो वे उसको चालू करके देख लेंगे। अभी उसको सिर्फ आपको मैंने दिखाने के लिए ही ये बनाया है। तो उसकी सारी एडवर्टाइज ऐसे चलती है। यहाँ कोई बटन नहीं है, एम्प्टी है यहाँ पर। कैबिनेट ठीक है, कैबिनेट इतना थोड़ा बड़ा कैबिनेट होता तो अच्छा था, लेकिन
सिर्फ ये भाग बड़ा दिखता है और ये ट्रांसफार्मर बड़ा है और कैपेसिटर का साइज बड़ा है, बाकी तो सभी रेगुलर कंपाउंडमेंट दिखता है, ऐसा है। तो बस यही है वीडियो में, और कुछ भी नहीं है, जो मैंने आपको दिखा दिया। फिटिंग तो बहुत अच्छी तरह से किया है, हर जगह पर वैक्स लगाया हुआ है। DIY टाइप का एम्पलीफायर है। तो अभी ये वीडियो में यहाँ समाप्त करता हूँ। तो ये आप भी ऑर्डर दे के बना सकते हैं। ये उसकी कंपनी का नाम है माई ट्यून ऑडियो। भाव मैं नहीं बता सकता कितना पैसा दिया है, लेकिन आप उसका व्हाट्सएप नंबर दे के व्हाट्सएप नंबर से ये आप बना सकते हैं। आप जैसा डिज़ाइन चाहे वैसा डिज़ाइन वो आपको बना के देगा। इस तरह से ये यहाँ से आता है। सब में एक्सपेंसिव पार्ट देखिए तो ये 2 मॉसफेट एम्पलीफायर है, ये 2, और ये ट्रांसफार्मर है, ये सबसे बड़ा, और ये कैपेसिटर है 10,000 mFD 100 वाट के कैपेसिटर है। बाकी तो सब बोर्ड है और कुछ भी नहीं है यहाँ पर। तो ये सब आपने देख लिया। इस तरह से ऑर्डर से ये बना के आपको देते हैं। तो ये आपने देख लिया। कैबिनेट बहुत छोटा है, इसलिए पूरा कैबिनेट यहाँ से देखो बैंड हो गया है। पैकिंग बहुत अच्छा किया हुआ था, इसलिए कुछ डैमेज नहीं हुआ। और अभी उसका मैं साउंड टेस्ट भी आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ 2 ऑक्सिलिटी के लिए है, मैंने माइक नहीं लगवाए। ये हॉल यहाँ पर एम्प्टी है, यहाँ कुछ भी नहीं है। और ये अपने नाम से उन्होंने सारे पीसी बोर्ड बनवाए हैं। तो अभी FM ये बोर्ड भी अच्छा बनाया हुआ है, चलता है। तो मैं उसका साउंड टेस्ट भी आपको सुना देता हूँ कैसा है। दोस्तों आवाज़ तो बहुत अच्छा है, मीड बहुत, ट्रबल बहुत कम है, मीड बहुत ज़्यादा है। क्योंकि ये जो लगाया हुआ है अंदर बोर्ड बास ट्रबल मिड रेंज वाला, उसमें इक्वलाइजर टाइप का है, सेलफोन कंपनी का है। तो उसमें मीड ज़्यादा आती है और ट्रबल कम आती है। और वैसे उसमें एक ही मिड रेंज है, एक ट्विटर है और 2 सब ऊपर है, लेकिन आवाज़ बहुत ज़्यादा नहीं खोल सकते उसका। देखो इसके ज़्यादा आवाज़ ज़्यादा नहीं खुलता, इतना ही आवाज़ खुलता है उसका, बहुत ज़्यादा पावर है। क्योंकि ये ट्रांसफार्मर बहुत बड़ा है। अभी दूसरा सॉन्ग लगा के मैं चेक करता हूँ।
बहुत कम है, ट्रबल बहुत कम है। तो दोस्तों इस तरह से है, असेंबल एम्पलीफायर है, इसलिए कुछ ऐसा नहीं कि आपको कोई प्रोफेशनल क्वालिटी मिलेगी। वायरिंग सब अच्छा किया हुआ है, लेकिन जो अच्छे पायोनियर, डेनन, यामाहा, सोनी इस तरह का ये एम्पलीफायर नहीं है। तो इस रेंज में ये बराबर है, आप चाहे तो उससे बना सकते हैं, मैंने उससे बनवाया है।